एक नए दिन की शुरुआत करते हुए सबसे पहले हमने आज अपने चूज़ों के इसको साफ़ किया और उनको पानी वानी देने के बाद इसकी लोकेशन भी बाहर को स्थापित करी। ये जगह जो हमने कल सही करी थी, यहाँ पे चूज़ों का ये लगा दिया ब्रूडर, ताकि इनको धूप भी मिलती रहे और ये बरसात से भी बचे रहे। उसके बाद हमने कुछ भिगोए चने और अंकुरित दाल को पीस कर एक मिश्रण बनाया, उससे अपने खाने योग्य एक ये हेल्दी चिल्ला बनाया। भोजन करके हमने अपने सभी जानवरों को भी भोजन दिया, बकरी को पत्ते वत्ते तथा अपने दोनों जर्मन शेफर्ड को भोजन दिया। और मौसम बहुत ख़राब हो रहा था। पेट से हमें एक आम प्राप्त हुआ। उसके बाद हमने कुछ देर वर्जिश करी। बहुत समय से वर्जिश नहीं हुई थी, पैरों में फिर से दर्द होने लग गया था। तो एक अच्छी वर्जिश का सेशन लेने के बाद हम चले ऊपर की छत का मुआयना करने। छत पर पहुंचकर हमने कुछ देर प्राणायाम किया, मौसम को निहारा और फिर रिलैक्स करते हुए हमने सोचा कि अब हम खेत की जाली कर ही देते हैं। कल दोपहर 2 बजे हम चले जाएंगे अपने खेत की जाली करने। हमें अपना काम करना है, किसी को तंग नहीं करना। और जब लोगों का समस्या सुलझ जाएगी तो हम अपनी जाली शिफ्ट कर लेंगे, और काम तो करना ही पड़ेगा। उसके बाद हमने देखा कि हमारी छत पे बारिश का पानी इकट्ठा हो रहा है कुछ जगह पे। ये देखिए, तब तक दिख गया हमें आम। अभी आपको दिखाता हूँ, आप देख सकते हैं आम के बाद चीकू, किन्नू, ऊपर से सभी फल ऐसे लग रहे थे जैसे एक ही पेड़ पे सभी फल लगे हुए हैं। ये देखिए, ग्राउटिंग की भी समस्या आ गई है टाइलों में, और बंदरों ने टंकी के ऊपर से कांटेदार छड़ियाँ हटा दी हैं। ऊपर से हमारा ये मिनी फार्म कुछ ऐसा लगता है, और इन पेड़ों की घनी छाया की वजह से हमारी मुर्गी बकरी वगैरह सब इनके नीचे एकदम छायादार और सुरक्षित महसूस करती हैं। पिछले पेड़ पे भी आम पके हुए हैं, और इन चीज़ों को जितना देखते हैं उतना ही मन नहीं भरता है। ये जामुन, कुछ देर तक अपने वृक्षों को निहारने के बाद नीचे हमने अपने बैंगन को देखा और कुछ देर अपने जर्मन शेफर्ड के साथ की मस्ती। सभी काम ख़त्म करके हम अपने मेहनत की फल को खाने आ गए और इसी के साथ दिन को समाप्त किया।